अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बर्ड सोसाइटी। और आज का एक्चुअली जैसा कि टॉपिक है, आज एक्चुअली मैं आपको जो है वीडियो का जैसा कि टाइटल है, मैं आपको जो है वो अंडे इनके जो है वो एक्सचेंज या घुमाना, जिसे हम आम ज़ुबान में बोलते हैं, वो घुमाना सिखाऊंगा आपको। तो बहुत ही सिंपल एक तरीका है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि ये काम जो है वो रात को करना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं वो दो मटकियाँ पड़ी हुई हैं और ये ट्रिपल क्रस्टेड का मेल लगा हुआ है, जिसके साथ तो मैं इसके पहले 2 बार ब्रीड मेरे पास की है, लेकिन इसकी जो फीमेल थी वो अंडे जो है ख़राब कर देती थी। तो अब मैंने इस बार इसकी फ़ीमेल भी चेंज की और अब मैं नहीं चाहता कि मैं कोई मज़ीद रिस्क लूँ। तो अब ऐसा है कि अभी ये फ़ीमेल अंडों पे आई हुई है, लेकिन मैं ये चाह रहा था कि मैं आप लोगों को दिखा दूं। अभी इसने मज़ीद अंडे देने हैं, इसने 3 अंडे दिए हैं, तो मैं ये चाह रहा था कि मैं आपको मज़ीद बता दूं कि ये किस तरह एक्सचेंज करते हैं आपने। जैसा कि ये वाली फ़ीमेल जो है वो मेरे अंडे बहुत अच्छे पालती है। तो जो एक्सचेंज करके मैं आपको बता देता हूँ किस तरह आपने एक्सचेंज करनी है। जैसा कि अब ये 2 मटकियाँ मैंने अलहदा की हुई हैं। ये है दूसरी फीमेल जो आम मेरे पास रेड आइस की है, वो अंडे अच्छे पालती है। और ये ट्रिपल क्रस्टेड की मटकी है। इसके अंदर अगर मैं आपको फ्लैश ऑन करके दिखाता हूँ, एक ये देखें, इसके अंदर 3 अंडे ऑलरेडी हैं। ये ट्रिपल क्रस्टेड की जो है वो मटकी है और इधर 4 अंडे दिए हुए हैं। तो ये अंडे 7 देती है, इस मटकी में 7 अंडे देती है फीमेल। और इसके अंदर जो है अभी मुझे पहली बार ब्रीड किया तो कंफर्म नहीं है, उसी की पट्टी है, तो उम्मीद तो है कि 5 से 6 अंडे जो है वो देगी। सो अब आपने सिंपली एक्सचेंज जैसे करने हैं, आपने जो है अंडे इनको उठा लेना है। जैसा कि अब ये मटकी में अंडे हैं, तो आपने सिंपली अंडे उठाने हैं आराम से और इनको जो है बिल्कुल किसी नरम जगह पर अगर आप रख दें, जैसा कि ये यहाँ मैंने रख दिए हैं अंडे। और एक्चुअली अंडे बहुत नाजुक होते हैं, तो आपको बड़े आराम सुकून से उठाने पड़ेंगे। जैसे कि ये देखें, ये मैंने अंडे रख दिए हैं 4। अब आपने सिंपली करना ये है कि आपने ये वाले अंडे उठाने हैं। ये जैसा कि आप देख सकते हैं। अब आपने इनको भी यहाँ रख दें बेशक, लेकिन अब आपने इनके ऊपर मार्किंग कर देनी है। मैं आपको जो है वो मार्किंग ज़रा करके दिखाता हूँ कि आपने मार्किंग कैसे करनी है। ओके, सो आपने सिंपली एक ये मार्कर ले लेना है। तो आपने अब इसके ऊपर जो है, ये जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सी डाल दी है इनके ऊपर। तो सी का सिंपली मतलब ये होता है कि ये क्रस्टेड है, तो इससे मुझे जो है पता लग जाएगा। जब ये अभी मैंने देखे हैं 2 अंडे जो हैं वो बिल्कुल फर्टाइल हैं। एक अंडा नया दिया हुआ है मेरे ख़्याल से, तो वो क्योंकि अभी फ़ीमेल और मज़ीद अंडे दे रही है, तो मैं बस आपको दिखाना चाहता था, तो मैंने ये तरीका भी कर लिया। खैर, तो अब आपने सिंपली करना ये है कि आपने ये अंडे उठाने हैं और जो है इसके अंदर रख देने हैं मटकी के अंदर। पहले आप अगर मटकी जो है वो थोड़ी सी साफ़ कर लें, जैसा कि अब ये देख रहे हैं इसके अंदर जितना कुछ भी है, इसको अगर आप साफ़ कर लें तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो इसके अंदर अब आप ये है कि अंडे रख सकते हैं। अब आपने करना ये है कि आपने सिंपली अब आप 2 काम कर सकते हैं। आप उसके पुराने वाले अंडे जो हैं वो आप ज़ाया भी कर सकते हैं, जो कि मैं तकरीबन करूँगा इस बार, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि ये दोबारा ब्रीड करे, दोबारा से अंडे दे और जो है दोबारा से अंडे दे के ये जो है मेरे पास जो है दोबारा से अंडे दे, ताकि मेरे पास जो है इसकी ब्रीड दोबारा से आ जाए। तो अब आपने सिंपली करना ही है कि मटकी लगा देनी है और फीमेल के अंदर चली जाएगी। मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। अब चूंकि वो ये वाली फ़ीमेल जो है अभी भी स्टिल अंडों पर है, क्रस्टेड वाली फ़ीमेल, तो अब आपने करना ये है कि आपने सिर्फ एक ये रेड आइस का जो अंडा है, क्योंकि ये नॉन क्रस्टेड अंडा है, तो आपने सिर्फ इसलिए आर लिख के जो है इस मटकी में डाल देना है, जिससे उसे ये लगेगा कि देखें अब ये मटकी के अंदर गई हुई है। फ़िलहाल जैसे मैंने मटकी लगाई है वो अंडों पर जाकर बैठ गई है। अब आपने करना ये है कि आपने ये आर वाला अंडा जो है ना, मैंने ऑलरेडी इसके अंदर एक डाल दिया है। आपको सिर्फ समझाने के लिए मैंने ये दूसरे अंडे पे आर लिखा है कि उसे ये महसूस नहीं होगा कि मेरे अंडे नहीं हैं, या फिर वो अंडों पे जो है वो देगी नहीं मज़ीद। तो अगर आप ये अंडे उसके यहाँ पर डाल देंगे एक आध,
तो उसको यही लगेगा कि मेरे अंडे जो हैं मटकी में मौजूद हैं, तो वो अपने अंडे जो हैं जितने भी पूरे देगी तो वो पूरे मज़ीद जो है अंडे कर लेगी, और जो है अंडों की शॉर्टेज या अंडे देने से अपने आप को रोकेगी नहीं। तो इसी के साथ आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर आपको कोई बात मेरी समझ नहीं आई या आप कोई बात जो है ऐसी है जो आपको और मज़ीद समझना चाहते हैं, कोई और कम्प्लेक्स क्वेश्चन है आपके, तो वो आप अपने कमेंट्स में ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं। और इसी के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।